हेलो दोस्तों, माय डियर फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दोस्तों मैं इरफान मलिक। दोस्तों पता नहीं यार, आफ्टर मैकेनिक जितने भी दुकान वाले हैं क्यों भसड़ मचा रहे हैं इन गाड़ियों में। इस गाड़ी की मतलब 4-5 मैकेनिकों ने इतनी बड़ी हालत खराब कर रखी है, कस्टमर का नुकसान पे नुकसान कर रखा है बिना बेफालतू में। और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, पिछले 5 दिन से बंदा लेके घूम रहा है मैकेनिकों के पास। तब अब मेरे पास में यहाँ आया है कस्टमर, मेरा ही था पहले से लेकिन बहुत दूर का रहने वाला है। अब गाड़ी को खींच के लेके आया है तो गाड़ी की कितनी हार्ड लग रही है। स्टार्ट तो कैसे होगी स्टार्ट, जब बूढ़ा आदमी है चलाने वाला, बैटरी डाउन हो गई है इसकी। तो किक लगाएगा तो कैसे लगाएगा बंदा जब इतनी हार्ड किक लग रही है। अब इस हार्ड किक लगने की वजह क्या है मैं आप लोगों को अभी दिखाता हूँ। इसके अंदर हेड कवर मैंने निकाला, केम के अंदर से भाई जी इन लोगों ने डीकंप्रेसर ही निकाल के फेंक दिया मैकेनिक ने। इस कस्टमर ने मेरे को बताया कि मैंने कहीं स्टार्टिंग के प्रॉब्लम के मामले में कहीं गाड़ी को चेक कराया था, उन्होंने हेड खोला था इसका, डीकंप्रेसर निकाल करके फेंक दिया। अब नई केम डलवानी पड़ रही है बेफालतू में कस्टमर को, बिना फालतू में, यानी इसका कोई खर्च नहीं था बिल्कुल भी। पता नहीं यार मैकेनिक लोग किस तरीके से काम करते हैं। एक गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही तो कुछ भी उसका पार्ट निकाल करके फेंक दो, स्टार्ट हो जाएगी वो। अरे जबरदस्ती तुम उसको स्टार्ट करके दे दोगे यार, हो जाएगी, लेकिन अगले दिन भी तो उसमें प्रॉब्लम आ सकती है उस चीज की वजह से। तो ऐसा मत किया करो। अब इसमें मैंने नई गेम डाली है, नई गेम डालते टाइम आप भी इस चीज का ध्यान रखें दोस्तों। इसके दोनों रोकर निकालने के बाद गेम साफ को आपको डालना है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि वायरिंग तिरछा बैठने की वजह से सही काम नहीं कर पाती है। तो दोनों रोकर निकाल करके आपको सही से बिठाना है। जिन गाड़ियों के अंदर डीकंप्रेसर नहीं होता है उनका आप ऐसे ही बिठा सकते हो, लेकिन डीकंप्रेसर वाली में भी हल्का कहीं भी टच नहीं होना चाहिए जब आप बिठाओगे केम साफ को। और अच्छे से घुमा के देखना है जब आप बिठा लोगे कहीं हमारा डीकंप्रेसर टकरा तो नहीं रहा है। हो सकता है केम में प्रॉब्लम आ गई हो, मेरे साथ में ऐसा हुआ है पहले। तो गाड़ी में मैंने केम भी डाल दी है, लेकिन गाड़ी में एक समस्या और एक बहुत उल्टा काम कर रखा है गाड़ी के अंदर दोस्तों। 3000 का खर्च बढ़ा रखा है, उसकी वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में डालूंगा। गाड़ी तो मैंने स्टार्ट कर दी है, लेकिन वो खर्च भी मैं आपको दिखाऊंगा। वो फ्री ऑफ कॉस्ट सही होने वाला खर्च 3000 रुपए में कस्टमर को डरा रखा है कि इसमें तो 3000 रुपए लगेंगे, वो सामान डलेगा तुम्हारा। सामान 3500 का आता है, बता रहे 3000 डल लगेंगे, 3000 में सामान आ जाएगा। वो उसकी जो प्राइस है वो 3500 रहती है। मतलब मैकेनिक यार पता नहीं किस किस तरीके से काम करते हैं इन गाड़ियों में। जितनी भी VS6 गाड़ियां मेरे पास मैकेनिकों के पास से आती है, 4-5 मैकेनिकों के बाद ये गाड़ी घूम के आई है। इसके फ्यूल पंप की वायर काट रखी है, इश्यू की वायर काट रखी है, बहुत चीजों की वायर काट रखी है चेक करने के लिए, लेकिन हुआ कुछ नहीं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करिए। थैंक यू दोस्तों।